हेलो गाइस, मैं हूं प्रिंस और आप देख रहे हो टेक सीजर। फिर से स्वागत है और मेरे पास है आज फिर से Realme का X7 Max 5G। और आप लोग बोलोगे कि इस फोन में अपडेट आ चुका है और जिसको अपडेट करना है वो वीडियो प्लीज लास्ट तक देखना, क्योंकि अभी जितने भी Realme के अपडेट आ रहे हैं वो बहुत ही सारे बग्स से करा रहा है। तो मैं इस वीडियो में Realme X7 Max 5G का न्यू अपडेट का फुल रिव्यू देने वाला हूं। और प्लीज आप लोग अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और कमेंट करके बताना कि मेरे फोन में क्या प्रॉब्लम है और क्या सही चल रहा है, क्योंकि Realme X7 Max 5G में यहाँ पर बहुत ही सारे प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रहे हैं या नहीं, इसी वीडियो में आप कंफर्म कर दूंगा। तो देख सकते हैं मेरे पास Realme X7 Max 5G है, 8GB प्लस 128GB और इसमें नया अपडेट आया था 3 से 4 दिन हो गया। तो मैं सोचा कि पहले यूज कर लूँ तब आपको यहाँ पर रिव्यू दूंगा। तो आप देख सकते हैं C.14 का अपडेट आ चुका है Realme X7 Max। तो पहला तो आपको अबाउट दिस वर्जन में जाएंगे और आपको यहाँ पर हम पढ़ के थोड़ा सा रीड करके बताते हैं कि क्या क्या इस अपडेट में आया है। उसके बाद बताएंगे कि क्या नया फीचर आया है और क्या यहाँ पर नया बग्स देखने के लिए मिलता है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं अगर बात करें सिक्योरिटी पैच की तो आपको अगस्त का सिक्योरिटी पैच देखने के लिए मिलता है, लेकिन जो अपडेट है सितंबर का है क्योंकि सितंबर मंथ में आया है। ठीक है, और बात करें एप्लीकेशन का तो ऑप्टिमाइज क्लॉक प्लग इन डिस्प्ले, यानी कि जो ऑप्टिमाइज क्लॉक प्लग इन डिस्प्ले था जो क्लॉक यहाँ पर शो करता था उसके लिए यहाँ पर ऑप्टिमाइज किया गया है। आपको ओरिजिनल डिस्प्ले में भी जो क्लॉक में थोड़ा प्रॉब्लम है उसमें आपको अपडेट देखने के लिए मिलता है। वहीं बात करें दूसरे की तो एडेड स्वीप अप ऑन डेस्कटॉप टू एंट्री गूगल सर्च, मतलब कि आपको इसमें स्वीप अप डेस्कटॉप जो कि कर दिया गया है, डेस्कटॉप मोड में आप गूगल सर्च पे तक जा सकते हैं। और इस सिस्टम में तो हमेशा इसका यही रहता है इम्प्रूव सिस्टम परफॉर्मेंस, लेकिन इस अपडेट में भी इसका परफॉर्मेंस जो है वो लो हो चुका है। ठीक है, तो पहले हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं रिव्यू से। ठीक है, क्या फोन है कैसा है। तो जैसे कि आप इस फोन में देख रहे हो काफी स्मूथ चल रहा है फोन। हमेशा की तरह Realme X7 Max एक ऐसा फोन है जिसके आपको डिस्प्ले में प्रॉब्लम आया ही नहीं है। मतलब मैं यहाँ पर आपको दिखा दूं और जितने भी Realme X7 Max के यूजर हैं वो डिस्प्ले का भी कंप्लेन नहीं करते हैं। मैं यहाँ पर देख सकते हैं ऑटो पे चलाता हूँ, ऑटो पे हमेशा चलाता हूँ। 120 हर्ट्ज पे आप चला सकते हैं, लेकिन बैटरी थोड़ा सा ज्यादा कंज्यूम करता है, लेकिन मैं ऑटो पे चलाता हूँ। और गाइस काफी स्मूथ है फोन, काफी एकदम स्मूथ मेरे को लगा। मेरे को GT Neo 2 से काफी ये अच्छा लगता है, क्योंकि वो कभी थोड़ा सा 90 से 120 हर्ट्ज शिफ्ट करने में थोड़ा सा लैग करता है, लेकिन ये बहुत यहाँ पे स्मूथ चल रहा है। आप देख सकते हैं आप कोई भी ऐप खोलिए यहाँ पर ऐप बहुत ही फास्ट खुलेगा, मतलब कोई दिक्कत नहीं है। तो ऐप ओपनिंग में फास्ट में डिस्प्ले के मामले में यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। और जिसका एमोलेड पैनल हो भी तो काफी तगड़ा है ही। तो डिस्प्ले प्रॉब्लम में C.14 अपडेट के बाद कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ब्राइटनेस की बात करें तो ब्राइटनेस आप देख सकते हैं काफी यहाँ पर बढ़िया है, देख सकते हैं मैं 70% तक ब्राइटनेस और काफी ब्राइटनेस सही दे रहा है। तो सब दिक्कत कोई नहीं है आफ्टर C.14 अपडेट के बाद। ठीक है, तो आप देख लीजिए। ठीक है, अब बात करते हैं दूसरे की कि क्या फोन का ये कैमरा कैसा है। ठीक है, तो कैमरा में बात करूं तो कैमरा सिंपल है। मैं सोचा कि आपको 1-2 पिक लेके दिखा दूं, ठीक है, लेकिन आप देख सकते हैं स्क्रीन पे उतना कुछ डिफरेंस नहीं है और नया मोड भी नहीं है जैसे कि Realme GT सीरीज में है। आपको मोड देखने के लिए नहीं मिलता है। ठीक है, जो मोड है वही बस मोड देखने के लिए मिलता है, लेकिन कैमरा में कुछ उतना इम्प्रूवमेंट नहीं है। मैं सोचा कि कैमरा का रिव्यू ऐसे में यहाँ पर पिक जो आपका सेम आता है वही आपको सेम आएगा। ठीक है, तो उतना डिफरेंस नहीं है। तो ये था कैमरा और डिस्प्ले का यहाँ पर रिव्यू। अब बात करते हैं क्योंकि फोन की क्योंकि मेन यहाँ पर निकल के आती है। इसने बोला था कि यहाँ पर परफॉर्मेंस कैसा रहेगा। तो बात करें इसकी परफॉर्मेंस की तो मैं आपको यहाँ पर इसका AnTuTu स्कोर दिखाता हूँ। ठीक है, AnTuTu स्कोर आपको एक बार दिखा लेता हूँ। देख सकते हैं आप इसका AnTuTu स्कोर रहा है 5,36,712, यानी कि जो वर्जन 9.4.3 में आ रहा है, देख सकते हैं। और आपका कितना AnTuTu आ रहा है C.14 अपडेट के बाद प्लीज कॉमेंट करके बताइए। हम जाएंगे यहाँ पर तो आप देख सकते हैं यही है मेरा रिजल्ट AnTuTu स्कोर है परफॉर्मेंस। तो मैं बोलूंगा कि परफॉर्मेंस यहाँ पर ड्रॉप है, क्योंकि Realme बोलती थी कि जो हमारा Dimensity का 200 है वो स्कोर देता है 7 लाख, लेकिन आप देख सकते हैं 5,36,000 बस स्कोर दे रहा है। और आप लोग सोच रहे हैं GT Neo किससे लिखा है, क्योंकि ये इंडिया में GT Neo के नाम से आने वाला था, लेकिन Realme X7 Max 5G है। ठीक है, और आप देख सकते हैं काफी परफॉर्मेंस में यहाँ पर डाउन देखने के लिए मिल रहा है। परफॉर्मेंस में सही में कम डाउन है। तो C.14 अपडेट के बाद परफॉर्मेंस भी अभी भी इसका लो आपको देखने के लिए मिलता है। ठीक है, वही बात करें इसकी जो कि और यहाँ पर मेरे को सेटिंग्स में देखने के लिए मिला गया था, जो कि अबाउट डिवाइस में जाएंगे तो इसमें
अब देख सकते हैं 8 GB प्लस 5 GB का यहाँ पर मिलता है, लेकिन मैं जैसे ही मतलब करता हूँ तो कभी कभी रैम यहाँ पर कम शो करता है, लेकिन उसमें कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं है। स्टोरेज 128 GB, तो स्टोरेज भी काफ़ी फास्ट है। और अब जैसा देख रहे हो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। वहीं बात करें इसके दूसरे रिव्यू की, जो कि यहाँ पर निकल करता है बैटरी। गाइस बहुत ही सारे यूजर्स कमेंट करेंगे इसका बैटरी कैसा है, तो बैटरी में जैसे ही ले जाऊँगा बैटरी सेक्शन में, तो गाइस सही में परफॉर्मेंस तो कम हुआ है, लेकिन इसका बैटरी बैकअप सही में एकदम अच्छा हुआ। आप देख सकते हैं मैं 100 से यहाँ पर 24% तक आप देख सकते हैं 4 आवर 27 मिनट, मतलब काफ़ी तगड़ी बैटरी। मान के चलिए कि आपका ये जो फ़ोन है ये 6 आवर का बैटरी बैकअप देगा, यानी कि 1 डे आराम से। पहले था तो ये 5 आवर में यहाँ पर स्विच ऑफ हुआ था। हम देख सकते हैं इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, जियो टीवी सब हाईवे भी ऐप यूज़ किया, यूट्यूब भी, तो आप देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको उसका बैटरी बचाना है तो आप यहाँ पर जाके बैटरी बचा सकते हैं। ऑटो ब्रांड्स कर दीजिए 6+ मिनट, 60 हर्ट्ज पे स्क्रीन कर दीजिए 17 मिनट, तो आप यहाँ से बैटरी बचा सकते हैं, ठीक है। तो मैं बोलूँगा कि बैटरी बैकअप इसका सही है आफ्टर CP.14 अपडेट के बाद। जो मेरा रिव्यू आता है वो बिल्कुल ही सही होता है, तो आप इस अपडेट को अपडेट कर लीजिए, क्योंकि परफॉर्मेंस भी लो है, लेकिन उतना लो नहीं कि आप परेशान हो जाइए, ठीक है। तो इसका सब चीज़ बता दिया, परफॉर्मेंस, बैटरी, डिस्प्ले, कैमरा भी बता दिया। अब बात करेंगे कि मतलब मैं बोला था कि अपडेट करना चाहिए, लेकिन किया, और यह अपडेट जो है ये कम से कम 300-400 MB का यहाँ पर अपडेट देने के लिए आपको मिल रहा है, ठीक है। और ऐप ओपनिंग भी काफ़ी बढ़िया है। आप सबका नेट फास्ट होना चाहिए, ठीक है। कोई हैवी ऐप रहता है तो नहीं खुल पाता, लेकिन मतलब काफ़ी मतलब सही में अच्छा ऐप है। आप फाइल मैनेजर भी खोल सकते हैं, ठीक है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, काफ़ी बढ़िया चल रहा है। आप आराम से ऐप जो कि है, थोड़ा सा ऐप स्लो खुल रहा है, हाँ थोड़ा सा ऐप स्लो खुल रहा है, लेकिन मतलब आपको उतना रियल यूज़र में फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। देखिए थोड़ा सा मतलब टाइम लेता है, लेकिन आप तभी आराम से खोल सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो वही आपको सब AnTuTu स्कोर बता दिया था। इसके क्या क्या यहाँ पर रिजल्ट देखने के लिए मिल रहा है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और मैं तो बोलूँगा कि ये आपको अपडेट कर लेना चाहिए। इसका रैम मैनेजमेंट भी तगड़ा है, जैसे कि मैं आपको बताया था, ठीक है। तो Realme X7 Max का यही है यहाँ पर फुल रिव्यू। और बात करें आप गेमिंग कैसे चल रहा है, तो मैं भी गेमिंग उतना खेल नहीं रहा हूँ, आप आराम से अपडेट कर सकते हो, और ठीक है। और जैसा लोग बोलते हैं कि इसका जो कि ये डॉल्बी प्रॉब्लम है, तो मैं आपको एक बार चला के यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। बोलते हैं कि आप देख सकते हैं 4K वीडियो चल रहा है, काफ़ी बढ़िया है, और वीडियो क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है। और जो साउंड इधर से भी आ रहा है, इधर से मतलब 60% साउंड इधर से आता है, 40% इधर से आता है, तो साउंड में भी यहाँ पर कोई आपको दिक्कत देने के लिए नहीं मिलता, ठीक है। तो इस वीडियो में यही था। CP.14 आप अपडेट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। BGMI इसमें मैं भी नहीं खेल रहा हूँ, जब खेलूंगा तो आपको बता दूंगा। तो CP.14 अपडेट आफ्टर मतलब रिव्यू, फुल रिव्यू दे रहा हूँ, काफ़ी बढ़िया है, आप जाके आराम से अपडेट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए बाय।